नंबर 1 भुजंगासन, यह गले की सूजन घटाता है। नंबर 2 सर्वांगासन, यह श्वसन तंत्र को सुधारता है। नंबर 3 मत्स्यासन, यह गले के मार्ग को खोलता है। नंबर 4 धनुरासन, यह फेफड़ों की क्षमता बढ़ाता है। नंबर 5 उष्ट्रासन, यह गले की जकड़न निकालता है। नंबर 6 हलासन, यह गले में रक्त प्रवाह सुधारता है। नंबर 7 अर्धचक्रासन, यह खांसी के जमाव को घटाता है। नंबर 8 जानुशिरशासन, यह गले की नसों को सक्रिय करता है। नंबर 9 विपरीत करणी, यह गले की खराश शांत करता है। नंबर 10 कपालभाति प्राणायाम, यह बलगम और खांसी नियंत्रित करता है। नंबर 1 भुजंगासन,